Hello everyone, welcome to my channel Tayari UPSC and UPPSC. Today we will discuss about important topic related to Indian geography. आज हम यहाँ पे देखेंगे भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक। यहाँ से आपको सभी परीक्षाओं में 1 से 2 प्रश्न निश्चित तौर पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हम देखेंगे भारत की घाटी, झील और प्रपात। इसमें कुछ महत्वपूर्ण झीलें जो विश्व की हैं उसको भी सम्मिलित करते हुए इस टॉपिक को बनाया गया है कि जो महत्वपूर्ण झीलें हैं कई बार पूछी गई हैं, प्रीवियस ईयर में पूछी गई हैं, आयोग में भी कई बार आ चुका है, टीजीटी पीजीटी में भी पूछा गया है। तो इसलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। यदि आप इस चैनल के नए व्यूअर हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, प्रेस करिए बेल आइकन को हमारे नेक्स्ट वीडियोज़ की अपडेट पाने के लिए। और इस चैनल पर आपको UGC नेट फर्स्ट पेपर के वीडियोज़ अवेलेबल हैं और जनरल स्टडीज़ के वीडियोज़ अवेलेबल हैं, हिंदी के वीडियो हैं और यहाँ तक कि ज्योग्राफी UGC नेट के लिए भी वीडियोज़ अवेलेबल हैं और टेस्ट सीरीज़ भी यहाँ पे फ्री में अवेलेबल है UGC नेट फर्स्ट पेपर के लिए और ज्योग्राफी के लिए 17 जून के बाद से यहाँ पे अवेलेबल करा दी जाएगी। इसका डिटेल्ड साल भी यहाँ पे प्रीवियस ईयर पेपर का भी है, इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल है आपके लिए। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम। और इसका कोई भी चार्जेज नहीं है। भारत की घाटी, झील और प्रपात। मुर्खा घाटी कहाँ पे है? मुर्खा घाटी है आपका जम्मू कश्मीर में, जूकू घाटी नागालैंड में है, सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में है, युयांग घाटी सिक्किम में है। यहाँ पे देखिए सिंगबा रोडेड्रान एक अभयारण्य है जो युयांग घाटी में है। बराक घाटी ये असम और मणिपुर की सीमा में है। यहाँ पे चाय बागान बहुत ही फेमस हैं। युमकांग घाटी ये सिक्किम में पड़ता है और न्योरा वैली ये कई बार पूछा जा चुका है, ये वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में न्योरा घाटी पड़ती है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे सेल गैस भंडार। तो विभिन्न प्रकार के जो गैस भंडार हैं नदी घाटियों के, नदी बेसिनों के, उसके बारे में यहाँ पे है। भारत में 6 प्रकार के सेल गैस भंडार यहाँ पे देखिए कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। गंगा बेसिन में यूपी में, और असम अराकान आनम ये है आपका अरुणाचल प्रदेश में। और नेक्स्ट है कैम्बे बेसिन, असम अराकान हो गया। नेक्स्ट है कैम्बे बेसिन, ये पड़ता है गुजरात में। ये कई बार पूछा गया है कि कैम्बे बेसिन कहाँ पे है। दामोदर घाटी बेसिन में भी गैस भंडार हैं पश्चिम बंगाल में। कृष्णा गोदावरी ये आंध्र प्रदेश में है, यहाँ भी गैस के भंडार हैं। कावेरी तमिलनाडु, कावेरी नदी जो तमिलनाडु में इसका बेसिन क्षेत्र है, यहाँ पे भी आपको गैस के भंडार मिल जाएंगे। नेक्स्ट है हिमालय के हिमनदों का क्रम पूछा गया है। ससाइमनी, फिर सियाचिन है, उसके बाद आपका पुनमे है, फिर कंचनजंगा है, उसके बाद गंगोत्री में ये पड़ता है। यहाँ पे देखिए कई बार ये पूछा जा चुका है, इसका सीरियल पूछ लेता है। और मिलाम जो ग्लेशियर है ये आपका कुमायूं में है, उत्तराखंड में पड़ता है ये। ससाइनी सबसे बड़ा ग्लेशियर है, फिर सियाचिन है, फिर पुनमे है, फिर कंचनजंगा है, ये क्रम है। नेक्स्ट देखिए ये अभी प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया था और यहाँ से तो निश्चित तौर पे आपको प्रश्न मिल जाएंगे। दामोदर घाटी पे जो बने बांध हैं, हर बार यहाँ से प्रश्न आता है। इस पर 4 बांध बनाए गए हैं, मैथान, कोनार, पंचेत और तिलैया। तो इसमें देखिए इम्पॉर्टेंट क्या चीज़ है कि पूछा जाता है मैथान और तिलैया किस नदी पे है? तो ये बराकर नदी पे है। कोनार बांध आपका है ये कोनार नदी पे है और पंचेत एकमात्र जो बांध है ये दामोदर नदी पे है। तो भारत में जो नदी घाटी परियोजना में ये बांध बनाए गए हैं, सबसे पहले बार ये भारत में नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत बनाए गए थे। तो ये दामोदर वैली घाटी परियोजना थी, DVC। यह टेनेसी नदी घाटी पे इसका डेवलपमेंट किया गया था, जो 1993 में विश्व की सबसे पहली नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत शामिल किया जाता है। उसका नाम है टेनेसी वैली डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। इसमें मैथान और तिलैया आपका ये बराकर पे हो गए और कोनार ये कोनार नदी पे, पंचेत ये दामोदर नदी पे है। नेक्स्ट देखिए हुंडरू जलप्रपात किस नदी पे? स्वर्णरेखा नदी पे है। जोहा जलप्रपात ये जोन है राहु नदी पे और दसोंग कांची नदी पे है। गोकक कृष्णा नदी पे है। धुआंधार, मधार, पुनासा ये सब नर्मदा नदी पे है। धुआंधार जलप्रपात, ये धुआंधार आपका जबलपुर में पड़ता है। भेड़ाघाट जलप्रपात, इसी को धुआंधार भी बोलते हैं। धुआंधार इसलिए बोला जाता है कि यहाँ पे जब
जल जो है नीचे गिरता है तो इतना तीव्र गति से जो चट्टानें वहाँ पे कठोर चट्टानों से टकरा के वहाँ पे जो जल का फुहारों का धुआं टाइप का उड़ जाता है, इसलिए उसे धुआंधार कहा जाता है। लोध जलप्रपात ये लातेघर जम्मू कश्मीर, ये लातेघर झारखंड में, सॉरी, लोध जलप्रपात लातेघर झारखंड में है। इन जलप्रपात महाबालेश्वर में है। बरची पानी झरना ये उड़ीसा में है, इम्पॉर्टेंट है। जोंग झरना है ये कर्नाटक में है। और यहाँ पे जो महत्वपूर्ण है, भारत का जो प्रीवियस ईयर पेपर में और यहाँ तक कि यूपीपीसीएस के इंटरव्यू में भी पूछा जा चुका है कि जोंग जलप्रपात ये कर्नाटक का है, चौथा। और ये मीनमाटी केरल का है। उसके बाद कुंचिकल ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात वर्तमान में हो गया है, कर्नाटक की बराही नदी पे ये है। फुल्लर झील ये यूपी में पीलीभीत में, यहाँ से गोमती नदी निकलती है। दुग्ध धारा और कपिल धारा जलप्रपात धुआंधार ये नर्मदा नदी पे है। मीनाल जलप्रपात भिड़वारा पे है। नेक्स्ट देखिए कयाल ये केरल की लैगून झीलें हैं। चिल्का झील उड़ीसा की है जो खारा पानी की झील है। कोल्लेरू झील ये कृष्णा गोदावरी पे है, आंध्र प्रदेश में, ये प्राकृतिक झील है। पुलिकट तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश पे है। सांभर झील जयपुर में है, गुलाबी नगर इसे कहा जाता है, जयपुर को गुलाबी शहर। लोनार झील आपका महाराष्ट्र में है, जो उल्का झील कहा जाता है। लैगून झील में चिल्का, पुलिकट और अष्टमुडी झीलें लैगून झील की हो गई। पेरियार झील कृत्रिम झील है। रूपकुंड उत्तराखंड में है, ये रहस्यमयी झील है। सूरजकुंड हरियाणा में है। और सूरजताल ये हिमाचल प्रदेश में है। मणिकरण ये जो है ये तापीय जल स्रोत है। मणिकरण हिमाचल प्रदेश में कुल्लू जिला में पड़ता है। ज्वालामुखी ये तापीय जल स्रोत ये आपका हम हिमाचल प्रदेश में ही है, कांगड़ा में है। और अनघोनी ये मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा में है। तत्तापानी उड़ीसा में गंजाम में है। कई बार ये पूछा जा चुका है। तप्तपानी। चापनाला असम में है। राजस्थान में देखिए डिडवाला, सांभर, पुष्कर, जयसमंद, राजसमंद, नक्की झील, फतेह सागर, उदय सागर और पिछौला ये राजस्थान में झीलें हैं। जम्मू कश्मीर में बूलर झील, डल झील, बैरीनाग, पंगोम और सोमरौरी झील। तो और उसके बाद देखिए मीठी नदी कहाँ पे, बिहार में, बिहार झील से मुंबई में। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण टॉपिक ये मिल गया कि बिहार नामक झील है जो मुंबई में है, यहाँ से मीठी नदी निकलती है। और पोवाई झील भी यहीं है। सुरहा ताल ये गोखुर झील है। सांभर झील प्लाया या लवड़ी झील है। लोनार क्रेटर या उल्का झील है। और चिल्का ये लैगून झील है। टोबा झील ये काल्डेरा झील पड़ती है, विश्व की सबसे बड़ी काल्डेरा झील है। इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप पे है ये टोबा झील। तो ये रहा है हमारा आज का वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। डोंट फॉरगेट लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।